हेलो दोस्तों, मेरा नाम है इसराफिल और आपका स्वागत है मूसा ब्लॉग यूट्यूब चैनल में। दोस्तों कुछ दिन पहले मैं गया था पटना के चिड़ियाघर और वहाँ आप लोगों के लिए कुछ वीडियो शूट किया है। तो इस वीडियो में आइए वही वीडियो देखते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो हमने सोचा कि जब हमारे पास पटना में 8 घंटा है तो हम क्यों ना कोई ऐसा जगह घूम ले जहाँ हम घूमे नहीं है। तो हम कहाँ नहीं घूमे थे, तो ये देखो यहाँ हम कभी गए नहीं थे। यानी पटना का जो चिड़ियाघर है यहाँ हम कभी घूमने नहीं आए थे। इसी में घूम लेते हैं। यहाँ टिकट काउंटर है और यहाँ से टिकट ले लिया है, चलते हैं अंदर। तो दोस्तों जब पहुँचे अभी चिड़ियाघर और टिकट विकट का सारा खेल जो भी प्रक्रिया होता है वो पूरा कर लिया हमने। और अब आपको बैक कैमरे से दिखाते हैं पूरा टूर कैसा होता है। 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. You'll never have the sacred stone. Oh, this you crazy mother. वाह, बजाना ही पड़ेगा नहीं तो हरकत ही नहीं करेगा। तेंदुआ बहुत दूर है। एक किरण हो चल दीजिए ना चलो। टाइगर आने दो। इस चीता को इधर बुलाने के लिए बहुत प्रयास किया हो। आया। आया तो गया। वाव, इधर देखते हैं, इधर मोर है अलग अलग किस्म का, सूगा, तोता, वाह वाह, रेड, येलो, तोते की वैरायटी है इधर, देख लो। जरा बैक कैमरे से दिखाते हैं आपको। इस शीशे में कुछ है, बतख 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 बतख। इधर दूर में हिरने बैठी है। ये कौन सा प्रजाति की हिरन है ये मुझे नहीं पता। वो उधर एक काला हिरन है शायद घर में। फिर भी मैं जूम करके आप लोगों को दिखा रहा हूँ। वीडियो क्वालिटी इतना अच्छा तो नहीं आ रहा होगा, फिर भी देख रहा हूँ। लेकिन मोबाइल का भी मेरे बैटरी बिल्कुल एंड ऑफ होने वाला है। यहाँ पर एक तालाब भी है और ये देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है। शाम को शायद इसमें बोट वोट भी चलता होगा। पूरा भूत खाना लग रहा है। भूत खाने में जाके देखते हैं कि अंदर क्या है।
तो दोस्तों ये वीडियो यहीं पे ख़त्म होता है। आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा आप लोग मुझे कमेंट करके नीचे बता दीजिए, और साथ ही साथ इस चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, और इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिए।